अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है वाल्वो हमारे पास आई है, ठीक है। इसकी चेक इंजन की लाइट आ रही है, ठीक है। इसको हम स्कैन करेंगे, स्कैन करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। हाँ जी, तो गाड़ी स्कैन हो रही है, ठीक है। इंशाल्लाह हम देखते हैं इसके कोड लेके क्या मसला आ रहा है। तो फाइनली इसमें ये कोड आ रहे हैं, सिलेंडर मिसफायर का कोड आ रहा है, 1 का, 3 का है, 2 का है, रैंडम मिसफायर है। सही है। इंशाल्लाह हम इसको गाड़ी को क्लियर करेंगे, इसका ट्यूनिंग वगैरह करेंगे, ठीक है। और जो जो इसमें काम होने वाले हैं वो करके इंशाल्लाह कस्टमर को पूरा सेटिस्फेक्शन करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। आप भी अपनी गाड़ी का काम करवाना चाहते हैं तो हमारे साथ रब्ता करें, इंशाल्लाह आपकी गाड़ी का काम अच्छे से करके देंगे।